नमस्कार दोस्तों, आज हम बनाएंगे चने के कबाब। कबाब बनाने के लिए एक कटोरी चने लिए हैं जो 7 से 8 घंटे तक हमने भिगा के रखे थे। देखिए ये अच्छे से भीग चुके हैं और सॉफ्ट हो गए हैं। चलिए अब इनको हम बॉईल करते हैं। बॉईल करते समय अब हम इसमें कुछ साबुत मसाले डालेंगे। देखिए ये चार जो है लाल मिर्च हैं, 4 छोटी इलायची हैं, 8 से 10 दाने काली मिर्च के हैं, 4 लौंग हैं, 2 बड़ी इलायची हैं, 5 से 6 कली लहसुन की हैं और एक बड़ा सा प्याज 4 टुकड़े करके डालेंगे। अब हम डालेंगे इसमें 1 कटोरी पानी। देखिए 1 कटोरी पानी डालेंगे। अगर कम लगेगा तो हम थोड़ा और डालेंगे। ये देखिए। और अब हम डालेंगे इसमें नमक, 1/4 चम्मच नमक डालेंगे। अब हम इसमें प्रेशर देंगे। ये देखिए ऐसे। अब हम गैस ऑन कर देंगे। 5 से 6 सीटी लगाएंगे ताकि अच्छे से ये गल जाए हमारे चने। ये 5 सीटी आ चुके हैं। अब हम गैस बंद कर देंगे और 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे ठंडा होने के लिए। अब ये 10 मिनट हो चुके हैं। हम देखते हैं कुकर खोल के। ये चने हमारे पूरी तरह से गल चुके हैं। ये देखिए अच्छे से गल गए हैं। इनको अब हम निकाल लेंगे। इनको अब हम मिक्सी में डाल के चला लेंगे अच्छे से। बहुत ज़्यादा गीला भी नहीं पीसना और बहुत सूखा भी नहीं पीसना है ताकि अच्छे से टिक्की बन सके। देखिए ये हमारा पेस्ट तैयार है उबले हुए चने का, जो हमने मिक्सी में चलाया था। बहुत पतला भी नहीं पीसना है और बहुत सूखा भी नहीं पीसना है। इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हमने पीसा है। अब हम इसमें डालेंगे 2 प्याज हमने चॉप करके रखा था, वो प्याज डालेंगे इसमें। और इसमें 2 से 3 चम्मच करीब हरा धनिया डालेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर करीब 1 चम्मच। ये देखिए। अब डालेंगे इसमें हम 1 चम्मच भर के खटाई आमचूर पाउडर और 1/4 चम्मच हम गरम मसाला डालेंगे। और इसमें नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। इसमें हम आधा चम्मच नमक डालेंगे और इसको हम मिला लेंगे हाथ से। अब हमारा ये मटेरियल तैयार हो गया है। अब हम इसकी टिक्की बनाना शुरू करेंगे। चलिए अब हम कबाब बनाना शुरू करते हैं। देखिए इस तरह से ऐसे हम दोनों हाथों से मसाला लेके रोल करेंगे और इस तरह से टिक्की बनाएंगे। देखिए इस तरह से, बहुत पतले नहीं बनाने और चपटे नहीं बनाने, ये इस तरह से बनाने। इसी तरह हम बाकी के सारे बना लेंगे। देखिए इस तरह से ऐसे। इस तरह से ये बन गया। चलिए अब हम कबाब सेकना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम गैस ऑन करेंगे। ये रिफाइंड है हमारा, इसको तवे पे अच्छे से लगा देंगे।
ऐसे चारों तरफ से। अब हमारा तवा गरम हो चुका है, देखिए। इनको हम 2-3 मिनट के लिए छोड़ देंगे इसी तरह, आंच धीमी करके, क्योंकि अच्छे से सिक जाए। लगभग 1-2 मिनट हो गए हैं। अब हम इनको पलटेंगे। ये देखिए ऐसे, और सहारे से पलटने रहते हैं। हम दोबारा रिफाइंड डालेंगे अच्छे से साइड से, ताकि इस तरफ भी अच्छे से सिक जाए। चलिए अब देखते हैं इनको, 2 मिनट हो गए हैं। ये करीब करीब हमारे सिक चुके हैं, देखिए दोनों तरफ से अच्छे से। ये देखिए, अब हम गैस बंद कर देंगे। और ये कबाब हम उठा लेंगे। कबाब हमारे तैयार हो चुके हैं। ये देखिए मेरे कबाब अच्छे से तैयार हो गए।